हेलो दोस्तों, वेलकम माय न्यू शॉर्ट वीडियो। कैसे हो तुम सभी लोग? ये देखो दोस्तों, बहुत ही अच्छा एक मोटर बाइक, वाह बहुत ही अच्छा टॉय है। तो चलिए इसको भी पार में रख देता हूँ। ये देखो दोस्तों, बहुत ही अच्छे पानी के अंदर फायर रेस्क्यू। दोस्तों वीडियो को अच्छा लगे लाइक कीजिए, चैनल पे नया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना कभी भी भूलना। ये देखो दोस्तों, बहुत ही अच्छे ऑफ रोड जीप पानी के अंदर, वाह। ये देखो दोस्तों, पानी के बहुत ही नीच तरफ चल बसा एक बहुत ही अच्छा वास, वाह दोस्तों देख रहा हो, वाइट ब्लैक ब्लू कलर मिक्स हुआ, बहुत ही अच्छे एक बास है दोस्तों। 4 व्हील है इसके अंदर, ये बहुत ही अच्छे की स्प्रिंग टॉय है। दोस्तों वीडियो को अच्छा लगे लाइक कीजिए, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।